मेरी आज की ये वीडियो ख़ुसूसन मेरी माँ के लिए है। आय अल्लाह मेरी उम्र मेरी माँ को लगा दे, क्योंकि मैं एक दिन का भी उसका एहसान नहीं उतार सकता। उसने मुझे 9 माह अपने पेट में रखा, फिर 3 साल मुझे अपना दूध पिलाया, फिर मुझे पाला पोसा, मेरी परवरिश की, मुझे बड़ा किया। माँ तेरी अज़मत को सलाम। माँ तुझे मैं कहाँ कहाँ याद करूँ। आज मेरा पैगाम पूरी दुनिया के लिए है कि माँ जैसी अजीम हस्ती की खिदमत करें। खुदारा माँ को कभी मत रुलाएं।